afternoon, sir. Very good afternoon. Okay, dear friends, I think Mr. Jitendra is ready for this session. So he will be updating us on the emerging education tools on Google for better collaboration. I think Jitendra, sir, you can start now. Mr. Viren is also there with us. Yes, good afternoon, Mr. Viren. How are you? Yeah, all good. Thank you so much. We had really a good session with students. Okay. I was telling Jitendra, I mean, another 6 months and they would be teaching us. That's really great. Okay. So now let us check our, these learners, the experienced ones. True. I'm sure that the results would be almost same as that of the very first session. Very true. No, our teachers have gone come a long way, and I'm sure they would be contributing in a very positive manner. And I was telling Jitendra that we focus towards the collaboration side of it, because most of the teachers have evolved in a very beautiful manner in last 1 year. How to use spreadsheets and slides, they already know. So we'll get that more advanced level collaboration with the teacher as compared to what we did with the students. So first of all, very happy Guru Purnima to all of you. You all are gurus and you deserve all the respect from everybody, all the stakeholders, those who are associated with the education sector. I think there was a beautiful message also shared by Akash sir in the morning. I hope you have gone through that. So wish you all once again a very happy Guru Purnima, and you have the power in you. You have every capability. You can do wonders, and in fact, you are doing wonders. And as quoted by Virenji also, yes, in this pandemic, the evolution of the teachers has come out in such a manner, which was never thought of earlier. I mean, the techno savvy smart teachers of today, how we are handling the technology and how we are getting connected with the children through virtual mode, and then getting the competitions, organized virtually, the assessments done virtually, examinations are being conducted virtually. I think hats off to the spirit you carry with you. So please carry the same spirit ahead, and wherever you need any technical support, we are there. So I'm really, although before starting with this session, I'm appreciating the efforts of the IT department. In fact, everybody, those who are the members in the team, Mr. Jitendra, Mr. Navdeep is there, then Ms. Simi. Yes, Simi ma'am has been blessed with a baby girl, so congratulations to her. And of course, Rajni ma'am is there. So I think a good team is there. So please keep doing the good creative work like this and carry on with this spirit in the future also. So yes, over to you now, Mr. Jitendra, please start. Right, sir. So teachers, we are just going to recap our tools, which we are already using from last 1 year. And there are some new features added into that. So we are going to discuss that. We are going to do a collaboration today, where we'll be doing sharing some sheets, some data, and we'll be modifying that, right? So we'll be doing more of a collaboration, right? If you have something new with you, you can always tell me. I'll learn from you, right? I'm not the teacher here. You all are the teachers. You can also teach me something which I don't know, right? So it is something of just a recap session for all the Google tools which you are using, right? So first of all, we'll have a small quiz, and then we will start our session, right? So first of all, we'll have a quiz, and you have to write the chat message only. You have to write an answer in a chat box only. You don't have to speak for it, okay? So first one, what is this symbol? Ye symbol kaun si app ko represent kar raha hai? IT department, please do not write it. आईटी डिपार्टमेंट ना लिखे इसको, बाकियों को लिखने दो. ओके, आई वांट एवरीबॉडी शुड राइट इट. सरबजोत सर, गूगल वर्कस्पेस, दिस फर्स्ट सिंबल. या इट इज कैलेंडर, इट इज नॉट अ गूगल वर्कस्पेस, इट इज कैलेंडर बेसिकली.
Now, for the second symbol. The second symbol. This one. Okay, Gitanjali ma'am said people or contacts. Yes, participants. A technical name, participants are not there. It is basically a contacts or the people. Okay, let's move to the third one. What is the third symbol? Yeah, Google Docs. It is Google Docs. Yes, Docs or Google Docs. Great. Okay, the third, fourth one. Fourth one. This one. Okay, this one. Purple. Sudhanshu sir, you have to only type. Please do not say something. You all can keep your cameras off. You all can keep your cameras off. Okay, great. This, I think, no need to ask for this symbol. Anna? This is Gmail. Okay, this one. G plus. The symbol which is G plus. Google Plus. Can you name similar website which is equivalent to Google Plus? Anybody who can write a message? The website which is equivalent to Google Plus. Yes, Simrat ma'am, that's great. Facebook. So Google Plus is very similar to your Facebook. Okay, next one. This one. This is very similar to something like chatting. Okay, this one. Ye wala. Hangouts. This is Hangouts. Okay. Next one. Sheets. Okay, this one. Next one, next to Sheets. Sheets ke next wala kaun sa hai? Ye wala, this one, ye blue color ka hai thoda sa. Yeah, anybody who can answer this particular symbol. Ye kisi ne bhi nahi likha. This is used for Google Sites. Google Sites. Jo website hai na, aap Google ke upar apni website bhi bana sakte hain. So, aap Google aapko ek website ki option bhi deta hai. You can create your own website using this particular option called Google Sites. This is definitely true. Kaafiyon ne likha. This is called Google Slide. And last one, this one. It is Vault. Yes, Sarabjo sir is very correct. Yeah, it is Vault. So Google has introduced this a few months back, right? Kuch mahine pehle hi Google ne ye introduce kiya hai Vault feature, jisme ki aap apne data ko safe rakh sakte hain. Kuch important documents hain to aap usko isme dal do, upar se password laga do, aur fir jab tak wo password nahi lagega, wo documents open nahi honge. It is just like a bank locker. So Vault is just like a bank locker. So we have done with the quiz. Most of the answers are very correct. Great. Let's move forward now. So we are going to discuss all these
Good. All of you are very smart to answer this very promptly. I'm proud of you all. Good. Yes. Good going. They are all, sir, good learners, and they are also good teachers, sir. They are smart teachers. Yeah, they are smart teachers, sir. They are learning a lot, sir. Okay. God bless. Please move ahead. So these are the things which we are going to learn today, right? Not learn. Basically, we will explore these things, right? Or इसको एक एक करके वी विल स्टडी दैट सो व्हाई वी नीड दिस व्हाई वी हैव चूजन दिस गूगल एज आर प्लेटफॉर्म फॉर टेकिंग क्लासेस व्हाई नॉट जूम कहीं उन्होंने ये सोचा कि यार जूम क्यों नहीं लेते हम जूम तो ज्यादा अच्छा है जूम में फीचर्स बहुत है वी कैन कंट्रोल आवर ऑडियंस राइट और कोई और सॉफ्टवेयर ले लेते हैं बट व्हाई वी हैव चूजन दिस गूगल एज अ प्लेटफॉर्म लेट अस अंडरस्टैंड दैट विद दीज सम स्मॉल पॉइंट्स सबसे पहला पॉइंट व्हाई वी हैव चूजन दैट ऑल इन वन प्लेस सब कुछ एक ही जगह है आपको कितने आईडी लॉगिन करने पड़ते हैं टू रन ऑल दीज थिंग्स जो मैंने अभी डिस्कस करे जो हमने क्विज में हैंडल किए हाउ मेनी लॉगिन्स यू नीड टू रन ऑल दोज वेबसाइट्स ऑल दोज एप्लीकेशन यस ओनली वन सो दैट इज व्हाट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट हियर राइट All in one place means सब कुछ एक ही जगह मिल जाएगा Single sign on, great. Single sign on, that's a technical term we use for this. Easy to use है. अब तो आंख बंद करके सारे टीचर इसको ऑपरेट कर सकते हैं Yes or no? सब लोग बिना देखे ऑपरेट कर सकते हैं आप गूगल को Because सारी options याद हो गई हर एक को Yeah, great. ओके दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो आज की डेट में हमने जो आज हमारा टॉपिक है ना उसमें हम ये सीखेंगे कोलैबोरेशन हाउ वी कैन डू कोलैबोरेशन हम बच्चों को कैसे और ज्यादा एग्रेसिव तरीके से अपने साथ जोड़ सकते हैं इन टर्म्स ऑफ कोलैबोरेशन हाँ डेफिनेटली वहां पेशेंस चाहिए हमें थोड़ी सी बट कोलैबोरेशन इज व्हाट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो कि अगर हम करना स्टार्ट कर देना तो बच्चे बहुत ज्यादा हमारे साथ इन्वॉल्व हो जाएंगे और उनको अच्छा लगेगा अपनी क्लास के अंदर And this is the most important feature. Access from anywhere. कहीं से भी use कर लो आप गाड़ी में कहीं travel कर रहे हो you can use your phone to take your classes. You can attend meetings from anywhere. You just carry your laptop or a tablet and a phone with you and take your classes from anywhere in the world. It saves time. And simplifies your daily task. So this is why we chosen Google as our platform to take our classes, right? हाँ थोड़े से hiccups हर एक में हैं but मैं आज आपके साथ में सबसे important चीज जो discuss करने वाला हूँ वो है आपका Google Classroom और Google Classroom के साथ हम बाकी चीजों को discuss करेंगे that is called collaboration with other things, right? क्योंकि मैंने कुछ अभी पिछले कुछ दिनों में भी कुछ situations हमारे सामने आई हैं जिसमें कि बच्चे जो हैं वो गलत मैसेजेस लिख रहे हैं और इनअप्रोप्रिएट जो है टॉक चल रही है हमारी क्लास के अंदर तो उसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है उसको कैसे हम हैंडल कर सकते हैं वी विल लर्न दैट हियर राइट तो जितेंद्र सर गूगल मीट अटेंडेंस के बारे में जरूर बताना यस सर सो यू कैन हैव योर क्वेश्चंस विद यू Once we finish our session, we will have that Q&A session where we will take up your questions and I'll give you the answers for that, right? So first of all, let us go to the Google Classroom because that is the first thing which we'll start, right? जो हमने दिन में start करनी होती है वो है Google Classroom और वहाँ पे हम class लेना अपनी start कर देते हैं. So let us start that first. तो सबसे पहले हम वहीं चलेंगे. तो मैं थोड़ा सा भी यहाँ से आपको इससे बाहर लेके चलूँगा and I'll move to my Google Classroom now. Now what I want from you all is that आज के बाद आप लोग मीट का लिंक जनरेट नहीं करेंगे No teacher will generate meet link from today onwards. Right? आज के बाद मीटिंग का लिंक जो है वो कोई भी जनरेट नहीं करेगा प्लीज मेक इट वेरी क्लियर कि हम लोग मीट का लिंक जो है वो जनरेट नहीं करेंगे आज के बाद Why I'm telling you is that because of security issues. आप में से कुछ लोगों को स्पैम कॉल्स आ रही थी या जसलीन मैम इफ आई एम नॉट रॉन्ग यू हैव फेस्ड दिस सिचुएशन ऑफ स्पैम कॉल लास्ट वीक यस सर नाउ आई विल गिव यू एन रियल लाइफ एग्जांपल फॉर दैट
कि आपको वो स्पैम कॉल्स क्यों आती हैं। वो एक्चुअली कोई बाहर का बंदा नहीं है, वो हमारा ही स्टूडेंट हमारे को कॉल कर रहा है। तो वो कैसे होती है, मैं वो शेयर करने वाला हूँ अभी आपके साथ। तो देखो जरा, तो अब हम लोग एक सैंपल क्लास उठाते हैं। आई विल पिक अप माय क्लास, सो आई होप दैट यू आर ऑल एबल टू सी माय स्क्रीन। आई हैव पिक्ड अप माय क्लास हियर, सो दिस इज माय क्लास राइट। सो आई नेवर जनरेटेड द लिंक फॉर माय क्लास। मैं कभी भी अपनी क्लास का लिंक जनरेट नहीं करता, क्योंकि मैंने लिंक पहले से जनरेट करके छोड़ा हुआ है और बच्चे उसको क्लिक करते हैं और ज्वाइन कर जाते हैं। लेकिन मैंने मेजॉरिटी ऑफ द क्लासेस में ये देखा है कि एक लिंक हम खुद जनरेट कर रहे हैं, जैसे कि हम पहले करते थे। डेफिनेटली मैंने वो सिखाया है पहले कि हमने लिंक जनरेट करना है, फिर उसको पोस्ट करना है, फिर हमने इसको ज्वाइन करवाना है। वो नहीं करना आज के बाद, ठीक है? तो पहले हम कैसे करते थे, पहले हम यहाँ जाते थे 9 dots में, फिर हम जाते थे मीट में, राइट? मीट पे जाने के बाद हम लोग यहाँ पे जाते थे, वी क्रिएट न्यू मीटिंग, हम यहाँ पे नई मीटिंग क्रिएट करते थे, और उसके बाद हम इसको स्टार्ट इंस्टेंट करते थे, या फिर ये कोई भी एक ऑप्शन इसमें से चूज कर सकते हैं हम। तो लेट सपोज मैंने ये वाला मीटिंग लिंक कॉपी कर लिया, इसको कॉपी कर लिया, और फिर मैंने यहाँ पे इसको पेस्ट किया। अब देखो, जब मैं इसको पेस्ट करता हूँ, या मैं इसी लिंक को क्लासरूम में जाके पेस्ट करता हूँ, देखो ये मैंने क्लासरूम में पेस्ट किया, कौन सी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन साथ में चली गई है? कैन यू टेल मी? फोन नंबर। यस, देयर इज अ फोन नंबर। जब बच्चा इस फोन नंबर को डायल करेगा ना, तो वो स्पैम कॉल आ जाएगी। वो आपको लगेगा पता नहीं क्या हो गया, कोई कॉल कर रहा है, मेरे को क्लास में डिस्टर्बेंस हो रही है, बिकॉज वो इस नंबर से आपको कॉल कर रहा है, और वो बार बार डिस्कनेक्ट हो जाती है बिकॉज वो पिन नहीं यूज कर पा रहा। तो आपने करना क्या है, ये तो हटा दो आज के बाद, ये मीटिंग का लिंक तो जनरेट करना ही नहीं आपने। तो क्या करोगे फिर आप? सो यू विल गो टू द सेटिंग्स फर्स्ट। आप लोग सब लोग सेटिंग्स में जाएंगे, ये एक स्टेप्स आप नोट कर लें प्लीज, उसके बाद हम कोलैबोरेशन पे चलेंगे। सो पहले सेटिंग्स में जाना है, इसके बाद यहां पे नीचे जाएंगे तो यू विल फाइंड हेयर मीट, यहां पे मीट आ जाएगा। आप लोग अगर लैपटॉप पे हैं अभी, अपनी अपनी क्लासरूम में ये करके देख लो अभी आप। सो आपने ये सेटिंग्स में जाना है, मीट पे आना है, यहां पे आके आपने मीट का लिंक जनरेट करना है। मेरा जनरेटेड है लिंक, आपके वहां पे मैसेज अगर आ रहा है ना, जनरेट मीट लिंक, सो यू कैन क्लिक ऑन दैट। तो यहां पे आप क्लिक करेंगे, मीटिंग लिंक जनरेट हो जाएगा। वंस इट इज जनरेटेड, क्लिक ऑन दिस पर्टिकुलर ऑप्शन, विजिबल टू स्टूडेंट। तो यहां पे विजिबल टू स्टूडेंट क्लिक कर दो। यस, आई नो दैट एवरीबडी इज डूइंग दैट, बट सम ऑफ आर वो जल्दी में होते हैं ना कई बार, तो वो पुराने स्टेप्स ही याद रहती हैं, उसी को हम फॉलो कर जाते हैं। सो मेरे को पता है कि वी हैव डन दैट, हमें पता है कि हम ये ऑप्शंस को यूज करते हैं, बट एक रिकैपिंग है कि हमने ये करना है। तो विजिबल टू स्टूडेंट, अब कुछ दिनों के बाद आपको पता चलता है कि मेरा ये मीटिंग लिंक जो है ना, वो बहुत ज्यादा लोगों के पास चला गया है, क्योंकि बच्चे कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं। तो आप यहां पे जाओ और आप इसको रीसेट कर दो, यू कैन रीसेट दिस ऑल्सो। अब देखो मीटिंग लिंक चेंज हो चुका है, अगेन क्लिक ऑन रीसेट, मीटिंग लिंक फिर से चेंज हो जाएगा। सो आफ्टर एवरी फ्यू डेज चेंज द मीट लिंक, रीसेट योर मीट लिंक, व्हाट विल हैपन, आपकी सिक्योरिटी हाई हो जाएगी। सो वंस दिस इज डन, सेव दिस। सेव करने के बाद बच्चों को, हम ये कर रहे हैं लेकिन हमारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आ रही है, और फिर वो मेरे को कॉल करते हैं, सर हमारा जो मीट लिंक है वो तो ज्वाइन ही नहीं हो पा रहा, हमें प्रॉब्लम आ रही है, फिर हम उनको सॉल्व करते हैं। तो हमें अपने बच्चों को गाइड करना है कि वो इस बैनर पे जाएंगे और बैनर पे इस मीट लिंक को क्लिक करेंगे और फिर वो मीटिंग ज्वाइन करेंगे। दे विल नॉट और यू विल नॉट क्लिक कॉपी एंड पेस्ट द लिंक, आप लिंक को कॉपी पेस्ट नहीं करेंगे। आप इस लिंक को भी कॉपी पेस्ट कर सकते हो, ये देखो मैंने कॉपी किया, मैंने पेस्ट कर दिया। डोंट डू दैट, ये भी मत करो। उसका रीजन है बताता हूं मैं। जब आप कॉपी पेस्ट कर देते हो तो बच्चा उसको व्हाट्सएप पे कहीं भी शेयर कर सकता है। अगर आप कॉपी पेस्ट नहीं कर रहे हो
तो वो शेयर नहीं कर पाएगा इसको, वो इसको शेयर नहीं कर पाएगा बिकॉज बच्चे को सिर्फ ये कैमरा नजर आता है उसके फोन पे, बच्चे को सिर्फ ये कैमरा नजर आएगा उसके फोन के ऊपर, और वो जब इस कैमरा पे क्लिक करेगा वो ज्वाइन कर जाएगा। ये स्ट्रीम में भी होगा और ये क्लास वर्क में भी होगा। ये देखो, इफ यू गो टू क्लास वर्क हियर ऑल्सो यू विल फाइंड दिस कैमरा। सो कैमरा इज ऑन द बोथ द टैब्स, क्लास वर्क एंड स्ट्रीम। तो बच्चा दोनों में से किसी भी जगह पे जाके कैमरे पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकता है। इससे क्या होगा, आपका लिंक जो है वो मल्टीपल लोगों में शेयर नहीं होगा। सो प्लीज मेक श्योर कि आप जो मीटिंग का लिंक है वो कॉपी एंड पेस्ट ना करें। अब आप सोच रहे होंगे कि कैसे पता चलेगा मैंने आज लाइव क्लास ली है कि नहीं, कल को मेरे को रिपोर्ट भी करनी है प्रिंसिपल सर को कि मैंने तो आज लाइव क्लास ली थी। तो आप क्या करेंगे, आप ऐसे एक मैसेज छोड़ देंगे बच्चों के लिए और उसमें ये लिख दो सिंपल, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, एंड लिखो प्लीज ज्वाइन दी लाइव क्लास, दैट्स ऑल। बच्चा ऑटोमेटिकली आपके मीट लिंक पे जाएगा जो कि बैनर में है और आपकी क्लास को ज्वाइन कर जाएगा। इसके बाद आपको वो स्पैम कॉल्स नहीं आएंगी, अनवांटेड बच्चे आपकी क्लास में ज्वाइन नहीं करेंगे। सो ये आपने पहली चीज आज जो है वो करनी है। मैंने बच्चों को अनाउंस कर दिया है, ये मैंने 9th से लेके 12th क्लास के बच्चों को अनाउंस कर दिया है कि आज के बाद टीचर मीट लिंक जनरेट नहीं करेंगे। वो आपको बैनर के साथ ही उसको ऑन करना है, बैनर के साथ ही चलाना है। अगर आपको अपनी क्लास की सेफ्टी चाहिए, आपको क्लास को डिसिप्लिन में रखना है, तो प्लीज डू दैट। दूसरी चीज, जब भी आप क्लास स्टार्ट करते हैं, अगर आप इस मीट लिंक से क्लास को स्टार्ट करेंगे, बच्चे कभी भी पहले ज्वाइन नहीं कर पाएंगे, बच्चे कभी भी पहले ज्वाइन नहीं कर पाएंगे, राइट? आप जब तक ज्वाइन नहीं करोगे बच्चे नहीं ज्वाइन कर सकते। बच्चों को मैसेज आएगा टीचर हैज नॉट स्टार्टेड द सेशन, तो जब आप ज्वाइन कर जाओगे बच्चे फिर ज्वाइन करेंगे, उससे पहले बच्चे ज्वाइन नहीं कर सकते। एक और चीज, अगर आपने बच्चे को इस मीट लिंक से रिमूव कर दिया, उस पर्टिकुलर सेशन में वो बच्चा दोबारा ज्वाइन नहीं कर सकता। आपके पास एक देखो ऑप्शन आ गई कि अगर आपने ये वाला मीट लिंक यूज किया बैनर वाला, तो बच्चा अगर आपने रिमूव कर दिया तो उस पर्टिकुलर पीरियड में वो क्लास में नहीं एंटर कर पाएगा दोबारा, क्योंकि आपने उसको रिमूव कर दिया। तो इससे आपके क्लास कंट्रोल और ज्यादा अच्छा हो जाएगा। तो जसलीन मैम को मैंने ये सॉल्यूशन दिया था, आई थिंक जसलीन मैम को अब ये प्रॉब्लम नहीं आ रही जब से उन्होंने इसको इम्प्लीमेंट किया है। सो ये था हमारा गूगल क्लासरूम, ठीक है। अब इस चलते हैं कोलैबोरेशन की तरफ, जो कि मैं चाहता हूं कि आप लोग ज्यादा से ज्यादा अपनी क्लासेस में यूज करें, और अगर कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया है, आई अप्रिशिएट दैट कि आप बहुत अच्छा यूज कर रहे हैं उसका। तो कोलैबोरेशन में क्या हमें सबसे ज्यादा जरूरी है, वो है कि जब आप मीट का लिंक ऑन करते हैं, आपने देखा होगा वहां पे आजकल एक बड़ी अच्छी ऑप्शन आती है आपको, लेट मी ऑन स्विच ऑन दैट मीट लिंक, अगर मेरे पास यहाँ मल्टीपल परमिशंस आ जाए तो लेट मी स्विच ऑन दिस। सो देखो मैंने मीट लिंक एक और ऑन कर लिया आपके लिए। इफ यू सी दैट, यहाँ पे अब आपको ये सारा कुछ नीचे नजर आता है, और इसमें अगर आप देखेंगे तो यू विल फाइंड दिस पर्टिकुलर होस्ट कंट्रोल देयर। सो व्हेन यू आर टेकिंग अप योर क्लासेस, यू कैन क्लिक ऑन दिस होस्ट कंट्रोल एंड यू कैन स्विच ऑफ दीज ऑप्शंस, शेयर देयर स्क्रीन्स, शेयर, सेंड चैट मैसेजेस। अगर आप चाहते हो कि बच्चे आपसे सिर्फ वर्बली बात करें तो आप इसको बंद कर दो, इससे स्क्रीन शेयरिंग नहीं होगा, बच्चों के साथ आप डायरेक्ट टू वे कम्युनिकेशन में रहोगे, बच्चे बार बार मैसेजेस नहीं लिखेंगे आपको। सो ये दोनों ऑप्शंस आप कर सकते हैं। और अगर आप इसको भी ऑन कर देते हो, इसको ऑफ कर देते हो, क्विक एक्सेस को भी ऑफ कर देते हो, तो आपकी क्लास के बच्चे भी आपकी परमिशन के बिना आपकी क्लास में एंटर नहीं होंगे। आप हर एक को परमिशन दोगे तो वो एंटर होंगे, अगर परमिशन नहीं दे रहे हो तो वो एंटर नहीं होंगे, राइट? सो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं आपकी क्लास कंट्रोल के लिए, आप चाहें तो इनको यूज कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। एक और चीज जो आपकी आजकल आ रही होगी आपकी, उसमें ये एक्टिविटीज वाला एक बटन आ रहा होगा ऐसे करके, आ रहा है कि नहीं, प्लीज जस्ट शेयर विद द चैट मैसेजेस, यस और नो, यस, ओके। सो इसमें अगर आपने देखा होगा तो आपको यहाँ पे व्हाइट बोर्डिंग आ रही होगी या फिर जैम बोर्डिंग,
आपको यहाँ पे जैम बोर्ड आ रहा होगा या व्हाइट बोर्डिंग आ रही होगी इसके अंदर, सो दैट यू कैन यूज एज अ कोलैबोरेशन, कि आप उस व्हाइट बोर्ड को शेयर कर दो क्लास में, बच्चों को ऐड कर दो उसमें और बच्चों को बोलो वहीं पे वो सब कुछ सॉल्व करेंगे। जैसे कि अभी हम लोग करके देखते हैं इसको, चलो। सो मैं आपके साथ में एक जैम बोर्ड शेयर करने वाला हूँ अभी, तुम्हारी मीटिंग ऑन है। सो हम लोग एक so we'll do that collaboration now, ठीक है? तो मैंने अभी आपको सबको एक लिंक भेजा है, so please open your email IDs, check your email IDs and open this particular email. And please start filling the colors in these boxes. और लेट्स डू वन मोर थिंग, एक और काम करते हैं अभी, रुक जाओ अभी, मत कुछ भी कलर मत करना अभी, ठीक है? एक और काम करते हैं, ज्यादा बढ़िया लगेगा, अच्छा लगेगा देखना अभी। लेट मी डू दैट। ये मैंने क्या बनाया है? जीरो तो हम लोग अभी जीरो काटा खेलेंगे। चलो सचिन सर, मैं आशिमा मैम, मैं और सचिन सर पहले खेलते हैं। चलो सर, आपको मेल आई है? ओके आशिमा मैम, चलो आशिमा मैम आप स्टार्ट करो। आशिमा मैम, सरबजोत सर ने स्टार्ट कर दी है। ओके आशिमा मैम, आशिमा मैम आप और सरबजोत सर खेलो। चलो सी, अगर आप बच्चों को ऐसे इन्वॉल्व करोगे ना अपने साथ में, इस तरह से व्हाइट बोर्डिंग करके, तो वो ज्यादा आपके साथ में होंगे। जैसे एक क्वेश्चन है छोटे बच्चों के लिए मैथ्स में, जैसे मल्टीप्लिकेशन का क्वेश्चन है, तो आपने ये देखो, अब मैं नए व्हाइट बोर्ड पे आ गया हूँ। अब मैं यहाँ पे सिंपल लिखता हूँ 2 × 4, तो मैंने बच्चों को किसी एक बच्चे का नाम लिया, सारे बच्चे आ गए क्लासरूम के ऊपर, मैंने एक बच्चे को बोला हाँ जी जसकीरत प्लीज टेल मी द आंसर, तो जसकीरत विल लाइक। सो सी, इस तरह से कि जब आप हम लोग क्लास को हैंडल करेंगे ना, तो वो ज्यादा लगेगी, बहुत अच्छा लगेगा बच्चों को भी, और हर बच्चा प्रिविलेज फील करेगा। राइट, सो दिस इज हाउ वी कैन डू दैट। आप अब यहाँ पे पहले से नोट्स बना के रख लो। ममता मैम, यस सर, ममता शर्मा मैम, माइक ऑन था आपका। सो आई वॉन्ट दैट यू शुड ट्राई दिस विद योर फ्यू स्टूडेंट, स्टार्ट डिलीटिंग। यस मैम, डेफिनेटली आशिमा मैम ये होगा। यस सर, वी कैन गिव देम द एक्सेस ऑफ व्यूअर ओनली ना, देन वो नहीं करेंगे कुछ। यस यस, ये भी कर सकते हो, और एक और तरीका भी है मैम, आप पहले ही अल्टीमेटम दे दो, किसी ने नॉनसेंस क्रिएट करी उसको क्लासरूम से बाहर निकाल दो। हाँ, यहाँ पे जाके क्या करो ना, हर बच्चे के ऊपर आप क्लिक कर सकते हो और उसकी परमिशंस को भी चेंज कर सकते हैं हम लोग। वी कैन गो टू द सेटिंग्स आल्सो एंड वी कैन चेंज दैट। राइट, आप लोग ये मतलब इसमें थोड़ा सा अगर आप इसको मोल्ड करेंगे ना, इसको एक्सप्लोर करेंगे, तो बहुत अच्छी चीजें हैं ये। इंग्लिश, आई विल कम टू द इंग्लिश पार्ट नाउ। अब यहाँ पे टाइपिंग थोड़ी सी डिफिकल्ट हो जाती है, लिखना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। सो व्हाट इंग्लिश टीचर्स कैन डू नाउ, अब उसकी कोलैबोरेशन पे चलते हैं, इंग्लिश टीचर क्या कर सकते हैं। तो ये हमारी एक हो गई व्हाइट बोर्डिंग जो है। अब चलते हैं इंग्लिश के ऊपर कि इंग्लिश टीचर इसको कैसे हैंडल कर सकते हैं। सो एवरीबडी नोज गूगल ड्राइव, यस, हर बंदा गूगल ड्राइव जानते है ना। एक्सक्यूज मी सर। यस मैम। सर, जैसे मैंने अभी कनेक्ट जो है अपने फोन से किया है, तो जब जो लिंक हमें मेल पे नहीं आया पर आपने इन मैसेज भेजा है, तो फिर हमें उसको जैम बोर्ड को ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा, क्योंकि इट्स नॉट ओपनिंग। यस मैम, यस मैम, आपको क्या करना पड़ेगा, ये देखो मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ। यस सर, नाउ सी दिस फोन, इस फोन को ध्यान से देखो। यस, आपको गूगल की सारी एप्स मिलेंगी यहाँ पे।
तो जितनी एप्स मैं क्लासरूम में चलाता हूँ ना, वो सारी एप्स यहाँ पे इंस्टॉल्ड हैं। सर एक्चुअली जब मैंने क्लिक किया तो वो जैमबोर्ड ऐप के लिए इंस्टॉलिंग मांग रहा था, तो इसलिए वो करी नहीं होगी ना मैम। तो आप क्या करो, ये सारे ऐप को इंस्टॉल कर लो एक बार इसके अंदर। सो वंस यू इंस्टॉल ऑल द ऐप, उसके बाद ये इजी हो जाएगा काम करना इसमें, और आप जैमबोर्ड को फोन से बहुत अच्छे तरीके से चला सकते हो। इफ यू आर यूजिंग फोन और फोन से जैमबोर्ड चला रहे हो तो बहुत अच्छा है। फिर तो आप यू कैन यूज अ स्टाइलस ऑल्सो, यू कैन यूज योर फिंगर टू ड्रॉ द शेप्स। ओके ओके सर ओके। सो बच्चों को भी बताना पड़ेगा कि इफ दे आर यूजिंग देयर फोन तो इट्स बेटर दे जस्ट उनको पहले बता दो ना, आप उनको एक गाइडेंस दे दो कि बच्चे प्लीज इंस्टॉल ऑल दीज एप्स, ये सारे एप्स को इंस्टॉल कर लो। अभी देखो क्या हो रहा है, मैंने उस वाले कोलैबोरेशन वाले को हटा दिया, मैंने वहां से कोलैबोरेशन मैं तो निकल गया। अब बच्चे पीछे से देखो कितने शैतान है यहाँ पे, देखो ये देखो ये देखो, अपने आप ही कोलैबोरेशन करते जा रहे हैं वो। यस सर, है ना, देखो कितने बच्चे शैतान हो गए हैं, सारे अपने आप कोलैबोरेशन करते जा रहे हैं। अब क्या करेंगे फिर, हम अब इसकी परमिशन को हटा देंगे यहाँ से, ठीक है, इसकी सेटिंग्स को हटा देंगे और इसको रिमूव कर देंगे यहाँ से। हमने काम कर लिया अपनी क्लास का, खत्म हो गया। आफ्टर दैट जस्ट रिमूव दिस, राइट, दैट्स ऑल। अब ये रिमूव जो है वो हो गया, ये खत्म हो गया। अब आप इसमें, हम लोग इसके ऊपर कोई भी काम नहीं कर पाएगा। सो टेम्परेरी हमने उस पर काम किया एंड आफ्टर दैट हमने उसको रिमूव कर दिया। जतिंदर सर एक्सक्यूज नाउ एवरीबॉडी, यस मैम। सर इन केस इफ वी डोंट चेंज द सेटिंग्स एंड वी लीव द मीट देन आल्सो इट विल बी डिलीटेड, यस मैम। नहीं नहीं हाँ, अगर आपने रिमूव कर दिया तो, अगर आपने रिमूव नहीं किया, परमिशन नहीं चेंज करी, फिर वो रहेगा। देन देयर इट वेयर इट विल बी इन द मैसेजेस ओनली ना, it will be there in the jamboard. ये देखो, okay ये देखो, can you go to jamboard, ये jamboard में जाएंगे तो ये meeting के नाम से आएगा, ये देखो meeting के नाम से आएगा यहाँ पे। अभी देखो मैंने delete कर दिया ना, इसलिए नहीं है वहाँ पे, if you see this is not there in, क्योंकि delete हो चुका है अभी वो, fine sir, otherwise वो यहाँ आएगा। okay मैं था अभी English के ऊपर, कि अगर हमने English के ऊपर कुछ काम करना है, या science है, या कुछ क्वेश्चंस हैं जो आप चाहते हो कि बच्चे आपके सामने टाइप करें, आपके सामने उसका आंसर लिखा जाए, तो उसमें आप कैसे कोलैबोरेट कर सकते हो, गो टू गूगल डॉक्स। आप गूगल डॉक्स में जाओ, यहां पे आप गूगल डॉक को पहले रीनेम कर लो, तो आप इसको रीनेम कर लो, ठीक है। लेट सपोज और इसके ऊपर हमने मैंने एक कोलैबोरेशन के लिए डॉक्यूमेंट क्रिएट कर लिया। नाउ क्लिक ऑन दिस शेयर बटन, जैसे आप शेयरिंग के ऊपर क्लिक करेंगे ये ऑटोमेटिकली यहां तो आपके जो मीटिंग में पार्टिसिपेंट्स हैं उनको उठा लेगा, नहीं तो आप यहां पे टाइप कर सकते हैं किस किस के साथ आपने इसको शेयर करना है। सो मैंने आपके साथ सबके साथ इसको शेयर कर दिया, राइट, ऑल द टीचर्स हैव गॉट द मैसेज नाउ। और साथ में मैं यहाँ मैसेज लिख देता हूँ, प्लीज राइट योर नेम्स नाउ, क्लिक ऑन सेंड नाउ, प्लीज चेक योर ईमेल्स अगेन, अपनी अपनी ईमेल्स चेक करें और अपना अपना नाम लिखना स्टार्ट कर दें। एंड प्लीज डू नॉट डिलीट, किसी और का नाम को डिलीट नहीं करना, चेक योर ईमेल आईडीज and start writing your names. Every participant will get a new color. Har participant ka ek naya color hoga. Theek hai? See, aapko problem aa rahi hai na abhi collaboration mein. Aapko naam nahi pata chal raha, kiska naam kahan likhun. Wait, wait, wait. Don't do it. Abhi wait karo, sab log wait karo. पहले एक को पूरा नाम लिख लेने दो, फिर सेकंड लिखे, फिर थर्ड लिखे, आपको पता चल जाएगा कि मेरे को अब लिखना चाहिए, अब लिखना चाहिए मेरे को, आपको पता चल जाएगा वो, ठीक है, वेट करना है। या फिर आप बच्चों को नाम वाइज बुलाओ कि पहले ये वाला बच्चा नाम लिखेगा, फिर ये लिखेगा, फिर ये लिखेगा, धीरे धीरे उनको आदत हो जाएगी इस चीज की एंड दे विल बी एबल टू एडिट दैट डॉक्यूमेंट। अब इसमें सबसे अच्छी बात क्या है, अब इसमें बच्चा कोई नॉनसेंस क्रिएट करता है आप उसको पकड़ सकते हो,
ये देखो, यहां से ये आपको सारा का सारा यहां से पता चलता रहेगा इसमें। ये देखो, ठीक है, ये मैंने शेयरिंग करी, राइट, किसके साथ शेयरिंग करी, कब करी, सब कुछ यहां पे आ जाएगा। अब बच्चे थोड़ा ज्यादा शैतान हो गए हैं, तो मैं अब परमिशन वापस लेना चाहूंगा उनसे। नाउ ट्राई टू एडिट, आर यू एबल टू एडिट? आपने क्लास टेस्ट लेना है ना, आप क्लास टेस्ट ऐसे ले सकते हो, पता है, यू कैन टेक योर क्लास टेस्ट लाइक दिस। आप क्लास टेस्ट ले सकते हो, मैं सिखाता हूँ कैसे ले सकते हैं क्लास टेस्ट हम ऐसा, ठीक है, इंग्लिश का, साइंस का, एसएसटी का, वी कैन टेक द क्लास टेस्ट इन दिस वे, और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का भी टेस्ट हम इस तरह से ले सकते हैं। मैं दिखाता हूँ आपको कैसे ले सकते हैं ये, ठीक है, जस्ट गिव मी अ सेकेंड। तो ये मेरी क्लासरूम है, मैं क्लास वर्क में गया, क्रिएट करा एक असाइनमेंट को, ठीक है, और मैंने बोला राइट अ कोड टू क्रिएट सीरीज इन पांडास। नाउ आफ्टर डूइंग दिस, हम लोग नॉर्मली क्या करते हैं, सिंपल ये करते हैं और असाइन कर देते हैं, बच्चों को बोलते हैं बच्चे अपना अपलोड कर दो, पिक्चर क्लिक करो, अपलोड कर दो। देखो यहां पे मैं क्या कर सकता हूं, आई कैन क्लिक ऑन क्रिएट, आई कैन क्लिक ऑन डॉक्स। डॉक्स पे जब आप क्लिक करेंगे ना, इसके बाद देखना एक ऑप्शन आएगी, अभी आई विल शो यू दैट। अभी इसको चलने देते हैं, अपने आप ही अपना काम करेगा, देखो सारा। तो इसको रीनेम कर देते हैं, राइट अ कोड, और मैं वापस आ जाता हूं अपनी क्लासरूम में। मैंने उसको कुछ नहीं किया, देखो अभी मैं वापस क्लासरूम में आ गया। कैन यू सी समथिंग हियर, क्या लिखा हुआ है यहां पे, एनीबडी यू We कैन shall रीड change इट? to yeah. Students can Oh, we you can fine. change it to edit. We can change it to edit also. Yeah. आखिरी ऑप्शन पढ़ो क्या है, Make a copy. Make a Please. copy for each student. क्लिक ऑन दिस। इससे क्या होगा, अब जितने बच्चे आपकी क्लास में है ना, हर बच्चे को एक कॉपी बन जाएगी उसकी, मतलब बच्चा अपने ही अपनी ही फाइल में लिखेगा, दूसरे की फाइल में नहीं लिखेगा। इससे एडवांटेज क्या है, इसको खोल के सामने रख लो। अब देखो मैंने ये कर दिया है, असाइन कर दिया बच्चों को, अब देखना ध्यान से मैं क्या करने वाला हूं। तो मैंने हर एक बच्चे को एक एक कॉपी असाइन कर दी उसकी। अब मैं क्या करूंगा, मैं इसको ओपन करके अपने सामने रख लूंगा, तो देखो मेरे सामने सारे बच्चों की असाइनमेंट्स आ गई हैं। अब ये देखो सबको असाइन कर दिया, मैं सबको ओपन कर सकता हूं, और बच्चे मेरे सामने जब वो टाइप कर रहे होंगे, मेरे को टाइप करते हुए दिखेंगे वो, कि वो टाइप कर रहे हैं। अगर किसी ने इंटरनेट से कॉपी एंड पेस्ट किया होगा, तो आपको पता चल जाएगा कि ये इतनी सारी लाइंस एक साथ कैसे आ गई यहाँ पे। तो आप मल्टीपल लोगों को एक साथ मॉनिटर कर सकते हैं बाय यूजिंग दिस पर्टिकुलर ऑप्शन। ये देखो इसमें जब वो असाइन हो जाएगा, उनको जब वो चेक कर लेंगे एक बार ही, उसके बाद दिस डॉक्यूमेंट वी कैन ओपन एंड वी कैन मॉडिफाई इट देयर एंड देन ओनली। बच्चों को भी दिखेगा कि आप उसका डॉक्यूमेंट देख रहे हो इस वक्त। सो दिस इज व्हाट वी हैव टू यूज। आउट ऑफ 6 क्लासेस इन अ वीक और 5 क्लासेस इन अ वीक, 3 क्लासेस ऐसी लो हफ्ते में जो ये हो, सिर्फ जो सिर्फ और सिर्फ कोलैबोरेशन है, कुछ नहीं करना उसके अंदर हमने, बाकी दिन पढ़ाते रहो सारा, बाकी दिन थ्योरी जो पढ़ाना है पढ़ाते रहो, बट ये 3 दिन आप उसके साथ कोलैबोरेशन में डाल दो। देखना आपकी क्लास में बच्चों की स्ट्रेंथ भी बढ़ जाएगी और बच्चे और ज्यादा उसकी तरफ आएंगे, नहीं यार हमें ये आंसर देना है, हमने इसको हैंडल करना है चीज को। सो दिस इज हाउ वी कैन डू दिस कोलैबोरेशन इन दिस, अपनी क्लासेस में हम इस तरह से जाके ये काम कर सकते हैं। सिमिलर वे गूगल शीट्स हैं, स्लाइड्स हैं, आप बच्चों को कोलैब कर दो। आपके बच्चे क्लास में लेट्स सपोज 20 स्टूडेंट्स हैं, आप चार चार का पेयर बना के उनको असाइन कर दो कि आप चार बच्चों ने एक गूगल प्रेजेंटेशन बनानी है, चार ने दूसरी बनानी है, चार ने तीसरी बनानी है। बच्चों को मैंने सिखा दिया है, वो भी अपने आप कोलैबोरेट करके बना लेंगे इसको। 6th ऑनवर्ड,
सिक्स्थ ऑनवर्ड ये हमने सिखा दिया है सबको कैसे कोलैबोरेशन करनी है, और वो बच्चे आराम से करेंगे, अपने आप कोलैबोरेट करके अपनी फाइल्स को बनाएंगे। सो ये था हमारा कोलैबोरेशन वाला पार्ट। अब ये कोलैबोरेशन आप गूगल डॉक्स में कर लो, शीट्स में कर लो, स्लाइड्स में कर लो, जैम बोर्ड में कर लो, सब में सेम चल सकता है, ठीक है। तो ये, और जो गूगल मीट के तो फीचर्स मैंने आपको बता ही दिए हैं कि क्या एडवांस फीचर्स आए हैं हमारे पास और जो हम किस तरह से यूज कर सकते हैं, ठीक है। ओके, लेट अस सी द मोर नेक्स्ट थिंग कि हमारे स्लाइड्स में क्या है हमारे पास। ये हो गया हमारे पास। अच्छा, एक चीज और मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा जो मैंने यूज करी है अपने क्लासरूम में। अगर राजेंद्र सर यहाँ पे हैं तो वो मेरे को हेल्प कर सकते हैं इसमें। आई वॉन्ट टू नो दैट आप में से कितने लोगों ने इसको ट्राई किया है। अभी मैंने आपके साथ एक वर्ड का कोलैबोरेशन शुरू किया ना, जैसे मैंने कोड लिखने को बोला बच्चों को और बोला कि इसको कोलैबोरेट करना है हमने, तो आप में से बताना ये कितने लोग इसको यूज करते हैं। हाउ मेनी ऑफ यू हैव यूज दिस पर्टिकुलर ऑप्शन, खासतौर पे इंग्लिश के टीचर्स जितने भी हैं, इंग्लिश साइंस, हैव यू ट्राइड दिस ऑप्शन? ओके, anybody has a guess what this option is about? Yes, it is for assignments. Okay, no idea. Okay, let me tell you now. आप लोगों ने एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम फेस करी होगी कॉपी एंड पेस्टिंग। बच्चे हमारे इंटरनेट से क्या करते हैं, असाइनमेंट्स में डेटा कॉपी एंड पेस्ट करते हैं, इंटरनेट से उठाते हैं सीधा और पेस्ट कर देते हैं। अब आप चेक करना चाहते हो कि ये डेटा कहाँ से आया, ये डेटा बच्चे ने खुद टाइप किया है या फिर ये सिर्फ कॉपी पेस्ट हुआ है किसी और वेबसाइट से आया है, तो आप इसको टिक कर दो। अब क्या होगा, जैसे ही बच्चा उस वर्ड के डॉक्यूमेंट में कॉपी एंड पेस्ट करेगा या किसी दूसरे का बनाया हुआ डेटा वहां पे पेस्ट करेगा, उस डॉक्यूमेंट के अंदर एक मैसेज आ जाएगा, उस डॉक्यूमेंट में बच्चे को भी एक मैसेज फ्लैश हो जाएगा कि आप पैलग्रिज्म कर रहे हैं, मीन्स आप चीटिंग कर रहे हैं, आप किसी दूसरे का डेटा यूज कर रहे हैं, और आपको भी वो मैसेज आ जाएगा। तो बच्चा उसमें खुद लिखेगा तभी वो डॉक्यूमेंट सबमिट होगा, अदरवाइज वो डॉक्यूमेंट सबमिट ही नहीं होता, उसको मैसेज आता रहेगा बार बार ये। या इट वर्क ओनली ऑन 3 डॉक्यूमेंट्स। आपका मेरे को पता नहीं है, आपके आईडीज में ये है ज्यादा टाइम है कि 3 है अभी भी, अदरवाइज मेरे आईडी में इस वक्त ये 3 नहीं है, मेरे आईडी में इस वक्त अनलिमिटेड टाइम्स आ गया हुआ है, बिकॉज वी हैव अराउंड 4 to 5 आईडीज इन अ स्कूल जो कि लाइसेंस्ड आईडीज हैं, जिसमें ये अनलिमिटेड टाइम्स हम चेक कर सकते हैं। So we can do this unlimited times. Otherwise, ये message आता है जब आप इस पे टिक करोगे, only 3 times you can do that. So I will prefer you use these 3 times in your papers only. Monday test या ऐसे जब आपने कुछ class test conduct करना है उसमें use करो इसको. So this is very very good option which is there in our Google Classroom, right? So Google Drive is clear to everybody. मीट भी हो गया क्लियर। अब हमें मीट की मैंने नई ऑप्शंस आपको बता दी हैं कि कौन सी नई ऑप्शंस हमारे पास आई हैं। सर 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 गूगल मीट अटेंडेंस का बता दो कैसे इसमें लेंगे। सर आपने 2 डिवाइसेस से कनेक्ट किया हुआ है तो एक डिवाइस की वॉल्यूम को कम कर दो पहले तो। सर एक मेरे को, आपने 2 डिवाइस कनेक्ट किए हुए हैं, एक फोन है आई सपोज और एक आपका लैपटॉप है, तो आप एक डिवाइस के ऊपर अपनी वॉल्यूम को बिल्कुल बंद कर दो, वॉल्यूम और माइक भी बंद कर दो एक में और वॉल्यूम भी बंद कर दो। सर फोन बंद है। सर दोनों पास पास में रखे हुए हैं ना आपने, दोनों बिल्कुल दूर कर दो सर, उनको दूर करो। ओके
जो अभी आपने देखा सचिन सर को एक प्रॉब्लम आ रही है कि जब वो बात कर रहे हैं तो हमारे को इको सुन रही है, बहुत सारी इको आ रही है। ये प्रॉब्लम तब होती है जब हम लोग दो डिवाइसेस को बहुत पास रखते हैं। अब अगर मैं अपने फोन पे भी मीटिंग को ऑन कर लूंगा। नहीं सर, मैंने दो मीट खोल रखी है, दो जगह पे खोल रखा है इसको। सर दो पे उसको करोगे तो ये इको आएगी, और दोनों का बिल्कुल एक ही डिवाइस पे है, एक पास पास में पड़े हुए हैं तो भी ये इको आएगा। सर एक ही डिवाइस पे है ना ये। हाँ जी, हाँ जी। सो अभी सर ने एक और बात करी है कि अटेंडेंस कैसे ले रहे हैं, वो भी डिस्कस कर लेते हैं अभी। बट मैं चाहता हूँ कि इनमें कोई डाउट है तो प्लीज आस्क। ये जो मैं आपकी स्क्रीन चेंज कर रहा हूँ, इसमें से अगर किसी को कोई डाउट है, क्योंकि कोलैबोरेशन करने का तरीका इज सेम फॉर एवरीथिंग। ये देखो मैं दिखा रहा हूँ, वो भी आपको एक और कोलैबोरेशन करके दिखा देते हैं इन गूगल स्लाइड्स। सो गूगल स्लाइड्स, इसमें भी आप बच्चों को अपने साथ इन्वॉल्व कर सकते हैं कि हर बच्चे को बोलो कि आपने एक स्लाइड क्रिएट करनी है, आपके सामने क्रिएट करनी है ऑन द टॉपिक्स विच यू हैव गिवन, तो आप यहां से उसको शेयरिंग में डाल सकते हैं। ठीक है, यहां पे आप नाम देके, नाम देने के बाद आप उसको क्या कर सकते हैं, शेयरिंग में बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं। ठीक है, और परमिशंस को अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। सो इस तरह से स्लाइड्स को भी शेयरिंग में डाला जा सकता है। ठीक है, गूगल शीट्स इज ऑल्सो द सेम, स्लाइड्स भी हो गया। जैमबोर्ड हमने देख ही लिया है और बहुत सारे लोग यूज भी कर रहे हैं इसको, सो दैट्स ग्रेट। नाउ गूगल कीप, कितने लोग गूगल कीप को यूज करते हैं, जस्ट राइट इन द चैट बॉक्स। जतेंद्र जी आपने वो टच कर लिया है अटेंडेंस के ऊपर? सर अभी आ रहा हूँ मैं, उसको लास्ट में करूंगा सर, थोड़ा सा वो बाहर जाना पड़ेगा हमें, क्योंकि वो गूगल का हिस्सा नहीं है सर, दैट इज नॉट अ पार्ट ऑफ। नो वरीज, आई होप सचिन सर तब तक बने रहेंगे। हाँ जी, हाँ जी सर, ही विल बी देयर सर। सो एनीबडी हु हैज यूज्ड कीप, आप में से कितने लोगों ने यूज किया है? नेवर यूज्ड, ओके, नो प्रॉब्लम। यस सर, यूज्ड। ममता मैम ने यूज किया है, तो ममता मैम इज इट इजी टू यूज और डिफिकल्ट टू यूज? इट्स इजी टू यूज सर। It's a very easy to use because आप फोन पे भी इसको इंस्टॉल कर लेते हैं तो ये बहुत इजी है। इसमें आप नोट्स बना सकते हैं अपने, ये देखो, see this, for keeping the notes and everything else, yes, आपकी क्लास चल रही है, क्लास चलते चलते आपने कुछ नोट्स बनाने हैं बच्चों के ऊपर, आप साथ साथ बना सकते हैं, और लेटर ऑन वी कैन शेयर दीज नोट्स विद द पीपल। ये देखो आप इसको बनाने के बाद वी कैन शेयर दिस ऑल्सो, आई विल गिव यू एन एग्जाम्पल ऑफ दिस। ये मैंने कीप ओपन किया, ये मेरा नोट है, इसको मैं यहां से शेयर भी कर सकता हूं। आई कैन डू द कोलैबोरेशन नोट्स आल्सो, राइट, आई कैन चेंज द कलर, मैं इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकता हूं, आई कैन ऐड पिक्चर, राइट, आई कैन सेट अ रिमाइंडर ऑफ दिस। तो गूगल कैलेंडर और गूगल कीप दोनों ऑलमोस्ट एक जैसे दिखते हैं, बट दोनों है नहीं एक जैसे। कीप ज्यादा इफेक्टिव लगता है मेरे को, गूगल कैलेंडर इज सेपरेट, गूगल कैलेंडर एक सेपरेट चीज है। ये देखो दिस इज गूगल कैलेंडर, ये सेपरेट है, इसमें आपने आज तक, ये देखो अभी ये असाइनमेंट है मैथ्स की यूनिट 3 एडिशन, इसकी किसी ने ये डाला हुआ है देखो पोस्ट, तो मेरे को सारी असाइनमेंट दिखती हैं, कब कब किसने आरती मल्होत्रा मैम ने ये डाली है देखो सेकेंड ए में, तो सारी असाइनमेंट जो भी आप डालते हो अपने गूगल क्लासरूम में वो गूगल कैलेंडर में भी दिखती हैं। सो आप बच्चे को एक और भी गाइड कर सकते हो कि बच्चे अपना कैलेंडर अपने सामने रखो, बच्चे को सिर्फ बच्चे का कैलेंडर ही दिखेगा, पूरे स्कूल का नहीं दिखेगा, मेरे को पूरे स्कूल का दिखता है बिकॉज मैं सभी सारी क्लासेस में जुड़ा हुआ, बच्चे को लेकिन बच्चे की क्लास का दिखेगा, तो जब बच्चे की क्लास का कैलेंडर उसको दिखेगा ना, वो और अच्छे तरीके से उसको प्रोग्रेस में लेके आएगा, काम करेगा उसके ऊपर। सो गूगल कीप, गूगल कैलेंडर दोनों बिल्कुल मतलब ऑलमोस्ट सेम काम करते हैं, उसमें रिमाइंडर सेट कर सकते हैं, इसमें भी कर सकते हैं, इसमें टास्क शेड्यूल कर सकते हैं, इसमें आउट ऑफ ऑफिस का मैसेज शेड्यूल करके रख दो, अपॉइंटमेंट शेड्यूल कर दो, सो यू कैन डू लॉट मेनी थिंग इन दिस गूगल कैलेंडर एंड कीप। गूगल कैलेंडर, गूगल कॉन्टैक्ट्स, अब आप में से बहुत सारों को ये भी होता है कि मेरे को बच्चे का नंबर चाहिए,
तो हम क्या करते हैं, हम बच्चे के नंबर के लिए स्कूल को कॉन्टेक्ट करते हैं, हम स्कूल वालों को बोलते हैं हमें नंबर भेजो उस बच्चे का, हमें नंबर चाहिए। तो ये देखो मैं आपको नंबर निकालना सिखाता हूं। मैंने एक बच्चे का नाम है जसनूर कौर, उसका नाम यहां मैं नाम टाइप किया, नाम ये देखो, ये मैंने पहले कंपोज पे क्लिक किया, उसके बाद मैंने यहां पे टू में लिखा जसनूर, और जसनूर के ऊपर जब मैं अपना पॉइंटर लेके जाता हूं, माउस लेके जाता हूं, देखो उसका नंबर नजर आ रहा है मेरे को? यस नो एनी कमेंट? यस, सो दिस इज हाउ यू कैन गेट द नंबर ऑफ एनी स्टूडेंट इन गूगल दिस आवर ऑफिशियल अकाउंट। ओके, सो दैट्स ग्रेट। अगर आपको नंबर चाहिए आप यहां से ले सकते हैं डायरेक्ट, ठीक है? सो दिस इज अनदर फीचर, दिस इज कॉल्ड कॉन्टैक्ट्स। और दूसरा आप यहां पे भी देख सकते हैं, ऑन द 9 dots यू विल फाइंड हियर कॉन्टैक्ट्स, बट यहां पे कॉन्टैक्ट्स में सारे नहीं नजर आते, यहां पे सिर्फ टीचर्स ही नजर आते हैं आपस में, बच्चों के नजर नहीं आते सबके यहां पे। सो बच्चों के नंबर के लिए आपको यही करना पड़ेगा, कंपोज टाइप एनी नेम, keep your pointer and you will get the number। और बच्चे हमारे से ज्यादा स्मार्ट है, पता है बच्चे ज्यादा स्मार्ट है हमारे से। बच्चे आप लोग कई बार सोचते हो ना मेरे को बच्चे को नंबर कैसे चला गया मेरा, बच्चा यही करता है, वो टू में जाके आपका नाम लिखता है। ये देखो अब जैसे मैंने यहाँ पे लिखा, अब जैसे वीरेन सर हैं, अब वीरेन सर का नंबर तो किसी के पास में नहीं है, लेकिन कई बच्चों ने वीरेन सर को कॉल भी किया, तो बच्चों ने कैसे सर का नंबर ढूंढ लिया, सर ने यहाँ पे जाके उन्होंने ये नाम लिखा सर का, पॉइंटर पे ऐसा रखा और सर का जो नाम है वो नजर नंबर वहां पे नजर आने लग पड़ा। अब नहीं है, सो इस तरह से उन्होंने नंबर ढूंढे हमारे, और हमारे को इसी वजह से कॉल्स आती हैं, बिकॉज वो यहां से नंबर ढूंढ लेते हैं हमारा, ठीक है? अब कैसे नहीं है, पहले था, अब नहीं है सर, आपने शायद उसको डिलीट कर दिया है वहां से। यार ये डिलीट किए तो हमको बहुत टाइम हुआ हुआ है, ये तो डायरेक्टरी सर्विसेज को मैंने फिल्टर काफी देर पहले कर दिया था। नहीं सर ये अभी भी आता है सर, अगर बच्चा भी इसको यूज करता है तो ये आता है सर अभी भी। ये बच्चों का नंबर आ सकता है, लेकिन टीचर किसी और टीचर का करके देखना एक बार। सर ये मैं करता हूँ अभी, लेट्स सपोज अंकुर मैम का करते हैं। अभी टीचर्स का सर बंद किया है आपने, पहले ये टीचर्स के सारे नंबर आते थे वहां पे। हाँ ये महीना पहले बंद कर दिया था ये। हाँ सो दिस इज वी हैव क्लोज नाउ, अब बच्चों के पास आपके नंबर नहीं जा रहे हैं, आई थिंक दिस इज क्लोज इन लास्ट 1 month वी हैव डन दैट राइट। सो लास्ट टॉपिक कॉन्टैक्ट, इसके बाद हम सचिन सर की क्यूरी को हैंडल करने वाले हैं, दिस इज डन फॉर मी। अब मैं सचिन सर की क्यूरी को हैंडल करने वाला हूँ कि हमने अटेंडेंस कैसे मॉनिटर करनी है। आपने मैम आपने हमारे नाम नंबर जो है ना वो लोकल आपके फोन में भी सेव्ड होंगे ना, इस वजह से आप देख पा रहे होंगे। आप ऐसा नंबर ढूंढो जो आपके फोन में सेव नहीं है। ठीक है सर, मैं ट्राई करती हूं। हाँ फिर ट्राई करो, फिर नहीं आएगा वो। ओके एंड जतिंदर जी बिफोर वी मूव फॉरवर्ड आई वुड लाइक यू टू गिव अ वेरी स्मॉल ब्रीफ ऑन द ग्रुप कम्युनिकेशन, जब आपने अभी कॉन्टैक्ट्स डिस्कस किया ही है राइट, सो जो हमने ग्रुपिंग की हुई है फॉर मेलिंग। Yes sir, I'll discuss sir. Sir, I'll discuss these groups with them, but actually we don't tell them to use that. So teachers, we have divided our school into 4 groups, right? हमारा पूरा school जो है वो 4 groups में divided है. So अगर हम लोग, let's suppose मैं लिखता हूँ senior, तो senior students का मतलब है कि 9th, 10th, 11th and 12th, ये सारे students इस category में आते हैं, senior students में. तो अगर मैं सीनियर स्टूडेंट लिख के किसी को ईमेल कर रहा हूं तो वो 9th, 10th, 11th, 12th के सारे बच्चों को चली जाती है। अगर मैं यहां पे जाके ये लिखूंगा मिडिल स्कूल, मिडिल स्कूल के जितने बच्चे हैं
सबको ये ईमेल चला जाएगा। और अगर मैं यहां पे लिखता हूं प्राइमरी, वो प्राइमरी स्टूडेंट्स 1 to 4 1 to 5, और अगर मैं यहां पे लिखता हूं नर्सरी, तो हमारा जो नर्सरी विंग है उसको चला जाएगा। हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर मैं यहां लिखता हूं क्लासरूम, अगर मैं ये लिखता हूं क्लासरूम टीचर्स, तो पूरे टीचर्स को, जितने टीचर्स हैं हमारे स्कूल में, सबको मैसेज चला जाएगा। सो दीज आर द 5 डिफरेंट ग्रुप्स विच वी हैव क्रिएटेड। यूज दीज ग्रुप्स ओनली इन केस ऑफ इमरजेंसी। सो you would not be able to communicate with these group because you don't have the appropriate privileges to write to them, but then you can create these groups for your own usage. Say for example, you are a 10 class teacher and you have say 60 students in your class. You can create your group as per your own convenience, and you can create say class 10A. Sir, like this, we can do. Create labels. We have an option of creating label here. So we can create label and we can give this name as, let's suppose, class 7th A, and then save. And then what we can do is, aap inme se choose karo sare numbers aur unko 7th A mein shift kar do. Right. To is tarah se aap grouping kar sakte ho apni classes ki, aur fir in classes ki, in groupings ke upar aap data bhej sakte ho unko. Exactly. Ab iski privilege sirf aapko hogi because you are the owner of the group. Yes. And one more thing is, Sudhanshu has highlighted that जब हम लोग email करते हैं, तो मैंने ये चीज note करी है कि हम लोग क्या करते हैं, अगर 15 लोगों को email करनी है, उसमें से एक main था, बाकी 14 people are the people जिनको आप सिर्फ information देना चाहते हो, तो हम क्या करते हैं, हम 2 में सबके नाम लिख देते हैं। Don't write that, 2 में सबके नाम मत लिखो, 2 में only selected people, और CC का इस्तेमाल करें बाकियों को भेजने के लिए। अगर आप चाहते हो कि नहीं, किसी को किसी के बारे में ना पता चले कि ये मेल किस किस को गई है, किसके साथ शेयरिंग हुई है इस मेल की, तो यूज बीसीसी। सो द जनरल एटिकेट्स फॉर राइटिंग एन ईमेल एंड स्टैंडर्ड्स वर्ल्ड ओवर, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अ 2 एंड अ सीसी, आई लाइक टू मेंशन हियर। व्हेनेवर यू राइट अ नेम इन योर कैटेगरी कॉल्ड 2, that means you are expecting a action from them. Say if I'm writing a mail to Jatinder and I write to Jatinder and I'm having a principal's name in CC, so that means I am wanting to answer to this mail from Jatinder and I want Jatinder to take action on this email, and I'm just informing the principal that this is the communication going on, right? But if I put all my names, recipient names in 2, that means everybody has to do something. So whenever you are writing a mail, just keep this in mind. Are you giving this on just an information sake, or you want some action to be done from the recipient side? So in case you have 2 people who would be doing some work on it, add their name into the 2 section, and you are just informing. There are another 5 people you just want to inform. Put their name in CC. Understood, Ajitendra? So, ये तो clear है? Yes, sir. So, teachers, let's move to now the last part of our session. That is how to take Google Meet attendance. Yeah, but Google. I hope you सब सो तो नहीं गए? नहीं नहीं sir, they are all alive, sir. Sir, we are here. We are alive. We are there. All right. Yes, sir. Actually, they are the good students, and they follow the instructions. I told them not to switch on the mic and use only chat box. So they are following that, sir. That's very good. So let us move to that now. Google Meet attendance now. So as such, Google does not provide any feature in a free version to take attendance, but if you have a licensed version, you get automatically the attendance notification. I'll just share with you. See my inbox of mine. Today I have taken a session, right, with the students. So, जैसे ही मैंने वो students के साथ में session लिया, ये देखें, उसने मेरे को automatically ये सारे messages आए थे. I'll share one more message with you, जो कि attendance specific है.
but this comes only in the licensed version. See this one. This is a meeting recording which has happened on 23rd of July at 12:34 p.m. And if I click on this, this give me a report of my student attendance. So ye automatically aata hai paid version mein. Aapko email aa jayega aapke inbox mein. Aapne jo jo session liye honge uska. तो ये तो था अगर पेड वर्जन है तब, लेकिन अगर फ्री वर्जन है तो फिर हम क्या कर सकते हैं, हम ये वाली ऑप्शन चला सकते हैं. फिर सी आपको इस तरह से क्या करना है, ये लिख के सर्च करना है गूगल वेब स्टोर के ऊपर. तो आप यहाँ पे जब गूगल वेब स्टोर में आएंगे, राइट, क्रोम वेब स्टोर है ये, तो आप सिंपल ये करो, आप लिखो google.com, यहाँ पे जाके टाइप करो गूगल Meet attendance, right? And just press enter. And यहाँ पे आपको सबसे पहला, यहाँ पे देखो ये Google Meet attendance V2 है, Google Meet attendance है, ऊपर देखो यहाँ पे Chrome. तो यहाँ पे भी ये chrome.google.com लिखा हुआ है ना, आपने इस लिंक को खोलना है. So just click on this. अब जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, you will find here one app. एक ऐप देखो यहां पे नजर आ रही है, उसके बारे में लिखा हुआ है. अब आप नीचे आ जाओ, यहां पे बहुत सारी देखो नजर आ रही हैं आपको, कैन यू सी, बहुत सारी हैं यहां पे, ये देखो लॉट ऑफ देम आर देयर. बट मैंने जो आपको लास्ट टाइम एक बताया था और मैंने बोला था कि इस शेप को याद रख लेना, और वो है ये, दिस वन, ठीक है. हम इसको ट्राई करते हैं, ओवल. सो लेट्स क्लिक हियर, एंड ये देखो ऑलरेडी ये मेरे ब्राउजर में इंस्टॉल्ड है, ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है ये. तो जब आप इसको रिमूव कर देते हैं, ये देखो, अब ये देखो लिखा हुआ रहा है एड टू क्रोम. सो मैंने इसको ऐड कर लिया, ऐड एक्सटेंशन. ओके, नाउ सी हियर, टॉप राइट कॉर्नर ऑफ योर ब्राउजर, टॉप राइट कॉर्नर ऑफ योर ब्राउजर, सी देयर इज वन दिस सिंबल कॉल्ड एक्सटेंशंस. आपने इस पे क्लिक करना है और इसको पिन कर लेना है ताकि ये नजर आए, पिन कर लेना है इसको, और ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है, इनेबल कर लेना है. अभी ये इनेबल हो चुका होगा, अभी ट्राई करते हैं, ट्राई करते हैं कि अटेंडेंस ले रहा है वो कि नहीं ले रहा, ठीक है. तो हम इसको ट्राई कैसे करेंगे, सो आई विल गो टू माई गूगल क्लासरूम. So, मैं अपने गूगल क्लासरूम में आ गया हूं अभी. आई हैव क्लिक्ड ऑन माय गूगल मीट. मैं गूगल मीट को भी देखो ऑन कर रहा हूं अभी. नाउ इफ यू सीन दैट, जैसे मैंने अपनी मीट को ज्वाइन किया, सेकंड मीट ऑन करी, मैंने अपनी फर्स्ट मीट का जो सेकंड मीट है उसके दोनों चीजें बंद कर दी हैं, माइक एंड कैमरा, और मैंने अपनी फर्स्ट मीट का कैमरा और माइक ऑन रखा हुआ है. इससे क्या होगा, इको नहीं होगा, राइट, अदरवाइज इको विल हैपन. सो मैंने ये इसको ऑन कर लिया है अभी. तो अब मैं इसके बाद इस पे क्लिक करता हूँ, राइट, ओके, लेट्स क्लिक ऑन दिस. तो यहाँ देखो ये अपने आप पे लिखा हुआ है ऑटो अटेंडेंस. So, ये ऑटोमेटिकली अटेंडेंस ले लेगा, राइट, अपने आप अटेंडेंस ये लेके छोड़ देगा मीट की, और आपको एक मैसेज आ जाएगा उसका, ठीक है. तो मैं इस मीटिंग को भी बंद करता हूँ यहाँ से और देखता हूँ कि मेरे को अटेंडेंस दिखाता है कि नहीं, अदरवाइज आई हैव टू ऐड माय पार्टिसिपेंट्स हियर. तो ये पार्टिसिपेंट नहीं ऐड कर रहा. ओके, लेट मी नाउ डू वन मोर थिंग. आई एम शेयरिंग द लिंक इन अ चैट बॉक्स if some of you can join in that class.
सो प्लीज ज्वाइन विद द सेम लिंक. क्योंकि अगर एक जो स्पीकर है, ओके, लॉट ऑफ पीपल हैव ज्वाइंड. ओके, लेट्स नाउ. नाउ सी देयर एट द टॉप कॉर्नर, यहां पे आपको सेव अटेंडेंस लिखा नजर आ रहा है, ठीक है, इसको क्लिक करेंगे ये अटेंडेंस को सेव कर देगा आपके लिए. और दूसरा ये है कि जब हम इसको क्रॉस करते हैं, ये देखो मैंने मीटिंग बंद कर दी है, ध्यान से देखो, मैंने मीटिंग बंद कर दी है, मैंने जैसे ही मीटिंग बंद करी उसने मेरे लिए अटेंडेंस यहाँ पे दिखा दी है सारी. एंड आफ्टर दैट सी हेयर व्हाट इज द लास्ट लाइन रिटन हेयर, एक्सपोर्ट एज CSV. तो ये एक्सेल फाइल जो है वो आपके पास में यहाँ पे देखो डाउनलोड हो जाएगी. वंस यू डाउनलोड दिस फाइल, इसको जब आप ओपन करेंगे तो आपको आपकी क्लास की अटेंडेंस मिल जाएगी. I'm just opening it. See this. ये इस तरह से आपकी अटेंडेंस आपके सामने आ जाएगी. इसमें लिखा होगा डेट, टाइम, और साथ में ये देखो पूरा प्रॉपर यहाँ पे आ जाएगा मीटिंग का कोड क्या था, मीटिंग कौन से, मतलब अटेंडेंस कौन से उससे हुई और कितने लोगों ने उसको अटेंड किया. द नेम ऑफ ऑल द स्टूडेंट्स विल कम हियर. सो दिस इज द सिंपलेस्ट वे टू डू अटेंडेंस. एक और भी है बट वो कॉम्प्लिकेटेड है थोड़ा सा, उसके लिए आपको उसका वीडियो देखना पड़ेगा और उसमें थोड़ी सी टेक्निकलिटी ज्यादा है. लेट्स स्टिक टू वन. या दिस इज ओनली द सर सिंपलेस्ट वन. एक्सक्यूज मी सर, कुछ फाइल डाउनलोड होती रहेंगी आपकी. सर कैन यू प्लीज एक्सप्लेन हाउ टू डाउनलोड द फाइल अगेन. मैम जब आप मीटिंग लिंक बंद करेंगे ना, ये देखो जैसे ये मीटिंग लिंक बंद होगा, एक बार ना एक बार रिकैप फिर से कर दो. जस्ट इसका. ओके सर, मैं दोबारा से ज्वाइन करता हूँ. प्लीज ज्वाइन इट अगेन स्टूडेंट, प्लीज ज्वाइन अगेन. आई होप हाउ टू इंस्टॉल दिस पर्टिकुलर ऐप इज क्लियर टू एवरीवन. उसके बाद सर इंस्टॉलेशन वी हैव डन, बट आई जस्ट वांट टू नो हाउ वी विल गेट द शीट. सो विल नॉट टच द इंस्टॉलेशन साइड, जस्ट जस्ट द अटेंडेंस. मैं वहाँ पे मैम, आप देखो, अब आप ममता मैम देखो जरा, ये अब बहुत सारे लोग ज्वाइन कर रहे हैं. यस सर, सचिन सर का हाथ ऊपर है, आप जरा उनसे भी. So, अभी मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, देखो मैंने कुछ नहीं करा ममता मैम. यस सर, मैं मीटिंग को सिंपल बंद करने लगा हूँ. ओके, मैंने सिंपल मीटिंग बंद कर दी, ऑटोमेटिकली एक नई टैब खुल गई है. यस सर, वो जनरेट हो जाती, ये तो खुल जाती टैब, बट हाउ टू कीप अ रिकॉर्ड ऑफ. हां अच्छा, ये देखो नीचे. ठीक है, एक्सपोर्ट. ओके फाइन, एक्सपोर्ट करना है. जब ये डाउनलोड हो जाएगी, ये जाएगी डाउनलोड्स फोल्डर में. ये देखो, अब मैं क्या करता हूँ मैं वो बताता हूँ. हाँ जी, जब ये डाउनलोड फोल्डर में आ जाती है ना, यस सर, रीनेम कर दो. इसके बाद आप इसको रीनेम कर दो. फाइन, यहां से लेके ना यहां तक डेट रहने दो. इसके बाद रीनेम कर दो. वी कैन राइट द नेम ऑफ द क्लास, क्लास 5 और क्लास 6. यस यस, बिल्कुल. ओके ओके, टीचर्स वर्कशॉप. ओके, अब ये सेव हो गई. राइट, जब चाहो इसको ओपन करके देख लो, आपको पता लग जाएगा अटेंडेंस. दिस विल बी ऑन डेली बेसिस, डेली और शीट विल बी फॉर्मड. मैम जितनी बारी आप मीटिंग ऑन करोगे बंद करोगे उतनी बारी ये एक्सेल की शीट जनरेट होगी. ओके फाइन. ओके, जितनी बार आपने 10 बारी कराया ना, तो 10 बारी फाइल जनरेट होगी. ओके ठीक है, तो ये सबसे इजीएस्ट वे है इसमें करने का. एंड देयर इज अ टाइम स्टैम्प टू इट, डेट एंड टाइम अपना स्टैम्प हो रही है. यस सर, टाइम तो आई नो टाइम, एंड व्हेन द स्टूडेंट्स एंटर दैट टाइम इज आल्सो रिकॉर्डेड, एंड व्हेन द स्टूडेंट्स लीव देन दैट टाइम इज आल्सो रिकॉर्डेड. नहीं मैम, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है. Okay. इसमें नहीं होगा, इसमें नहीं होगा वो. ये देखो. Okay, हाँ. अच्छा, इसमें अभी जो पहली हमने डाउनलोड करी थी उसमें नहीं था, इसमें आ गया. ये देखो है. ये सर, हाँ, है सर, टाइम है. टाइम इन कॉल फॉर हाउ मच टाइम वी आर इन द कॉल, दैट इज आल्सो देयर. बिल्कुल, हाउ मच टाइम द पर्सन इज इन द कॉल, वो भी आ जाएगा. दैट इज आल्सो रिकॉर्डेड फॉर 1 मिनट और 2 मिनट्स, दैट इज आल्सो रिकॉर्डेड. या अर्जेंदा सर, सर प्लीज टेल हाउ टू पिन इट, बिकॉज़ आई डोंट सी द एक्सटेंशन साइन. आपने पहले क्या करना है सर, ये वाला, ये जो ये वाला सिंबल है ना, आर यू एबल टू फाइंड दिस सिंबल. सर दैट्स,
Yeah, is that symbol there, sir? It will only happen in mobile, this laptop and desktop only. Sir, I'm on laptop, but I don't see this symbol on my screen. Okay, just go to this, sir. Three dots. And yahan pe dekho, sir, extensions aayengi. Go to this, three dots, more tools, extensions. Once you click on extensions, aise aa jayengi, sir, sorry. आपने जो ऑन करनी है वो ऐसे ऑन कर दो, जिनको ऑफ करना है उनके ऊपर ऐसे ऑफ कर दो इनको. राइट सर, थैंक यू. ठीक है सर, जितनी चाहिए वो ऑन कर लो, ऑफ कर लो, ये आपके लिए इस तरह से चल जाएगा ये. सो एनी अदर थिंग यू वांट टू आस्क एंड आई वांट टू हेल्प यू आउट इन दैट, अगर आपको कुछ क्यूरीज हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं जो आप पूछना चाहते हैं. प्लस मेरी एक रिक्वेस्ट है आपके साथ, प्लीज डू नॉट जनरेट मीट लिंक्स. बच्चों को आदत डालो कि वो बैनर से ही ज्वाइन करें, नॉट फ्रॉम दी लिंक यू हैव जनरेटेड. सचिन सर है वहां पे? या सचिन सर? हाँ जी सर. सचिन सर, इज इट क्लियर नाउ सर, अटेंडेंस सर? हाँ जी, हाँ जी सर. आई हैव ट्राइड इट बट ये जनरेट करनी नहीं आ रही मेरे को. दैट इज, आई हैव ऑलरेडी डन इट. राइट सर. सर ट्राई दिस वन, ये थोड़ा सा एक और है बट ये थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड है. अटेंडेंस फॉर गूगल मीट एंड दिस वन अटेंडेंस, इसमें आप क्लासेस भी क्रिएट कर सकते हैं और वो क्लासेस में ऑटोमेटिकली वो रिकॉर्ड बनाता रहता है, पूरे महीने का रिकॉर्ड बन जाता है. सर इवन विच वन अनिरुद्ध सर, आर यू देयर? अनिरुद्ध सर? यस सर. अनिरुद्ध सर, कैन यू शेयर योर स्क्रीन अगर आप लैपटॉप पे हैं, और मेरे को वो दिखा सकते हैं आप जो अटेंडेंस मेंटेन करते हो? Sir, actually, I am not on the laptop. I am using the mobile this time. Okay. Anirudh sir is using... sir, कौन सा वाला use कर रहे हैं हम लोग? ये वाला कि ये वाला? Sir, Google Meet attendance. नीचे वाला ना? Yes, sir. ये वाला. So, इसमें थोड़ा complications हैं, but ये बहुत effective है. इसको चलाने के लिए आपको थोड़ा expert level पे जाना पड़ता है. मतलब आपको हाथ पैर बहुत मारने पड़ेंगे. एक हफ्ता आपको struggle करना पड़ेगा पहले. ओके. ये बहुत अच्छा टूल है, लेकिन इसमें एक डिफिकल्टी पता क्या आती है मैम? देखो मैं दिखाता हूँ इसमें डिफिकल्टी क्या आती है. जब आप इसको ऑन कर देते हो ना, ये साथ में यहाँ पे हाईलाइट होने लग पड़ता है. देखना, अभी यहाँ पे आना शुरू हो जाएगा ये साथ में. सर आई एम यूजिंग इट. इसकी एक प्रॉब्लम और है, वो ये कि जितनी भी आप क्लासेस लेते हो सारी इकट्ठी आनी शुरू हो जाती है. नहीं मैम, वो वही तो मैं बता रहा हूँ. वही तो एक हफ्ते का वो एक्सप्लोरेशन टाइम है, उसमें आप मल्टीपल क्लासेस क्रिएट करो इनकी. तो जब आप क्लासेस क्रिएट करोगे, मीट सेशन स्टार्ट करने से पहले आपको अपनी क्लास को उसमें ऐड करना है. जब ऐड कर दोगे, फिर अटेंडेंस उसी क्लास की उसमें जाएगी, दूसरी नहीं जाएगी, सबकी नहीं जाएगी. सर सिस्टम हैंग हो रहा है उसकी वजह से, बिकॉज ऑफ दैट सिस्टम इज गेटिंग हैंग. दैट्स व्हाई आई डोंट प्रेफर दिस ना. इसके लिए थोड़ा हाई एंड पीसी चाहिए आपको, और ज्यादा इफेक्टिव यही है, आउल वाला. ये आउल वाला जो है ना, ये बहुत इफेक्टिव है, बहुत इजी है, ना मेमोरी कंज्यूम करता है ना कुछ, जल्दी सेव हो जाता है सब कुछ. सो दैट्स ऑल. इफ यू डोंट हैव एनी डाउट्स, वी कैन क्लोज दिस नाउ. या अमिता मैम, दैट्स ग्रेट अगर आप इसको यूज कर रहे हैं तो. So we don't have any doubts. We can close our session. Viren sir, you want to say something? Otherwise, we can close, sir. Viren sir. Okay, that's all, teachers. That's all for the session. Now we all can. Thank you, sir. Thank you, sir. I've got some information and new things. We will use it in our coming classes. Thank you so much, sir.